शहर हैदराबाद के हल्के कारवान के मजलिसी MLA कौसर मोहिउद्दीन ने अपने हल्के के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करते हुए जारी VDCC और सीवरेज लाइनों के कामों का मुआयना किया। इस मौके पर उन्होंने GHMC की टीमों के साथ बारिश के पानी के बहाव के लिए बॉक्स टाइप ड्रेन और रोमान होटल के पास ओपन ग्रिल का जायजा लिया। बाद-ए-आज़ा MLA ने ट्रैफिक पुलिस के साथ लंगर हाउस और रिंग रोड पिलर नंबर 68 का दौरा किया और तमाम दुकानदारों को हिदायत दी कि वो इस बात को यकीनी बनाएं कि वो अपनी गाड़ियां सड़क पर ठहरा कर ट्रैफिक को ब्लॉक ना करें। इस मौके पर मजलिसी कॉरपोरेटर्स व प्राइमरी यूनिट सुदूर और सरगर्म कारकुनान मौजूद थे। Are you suffering from a diabetic foot? At Shifa Clinic, we offer guaranteed treatment without cutting your leg. Struggling with kidney failure? No need for dialysis. And for high blood pressure or diabetes, we can help you stop lifelong medication. Visit Shifa Clinic in Hydernagar today for advanced and effective treatments.